दोस्तों, क्या आपको पता है अटलांटिक महासागर की ठंडी जलधारा कौन सी है? चलिए ट्रिक के माध्यम से जानते हैं। ट्रिक है फ्रॉक लेवे। फ्रॉ से हो गया फ्रॉकलैंड की जलधारा, क से हो गया कनारी की जलधारा, ले से हो गया लेब्राडोर की जलधारा, बे से हो गया वेगुएला की जलधारा। ये चारों जलधाराएं अटलांटिक महासागर की ठंडी जलधारा है। ठीक कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। जय हिंद।